on. It's so chilly. So I just woke up and we are planning to go to York today to visit some places. And I'm at the Huddersfield right now, and the place York is not too far from here. So I should get ready and should not be late for the train. See you then. मेरी ट्रेन आएगी इस वाले प्लेटफॉर्म पे। सो हम जा रहे हैं यॉर्क के रेलवे म्यूज़ियम में, जो काफ़ी फेमस है और काफ़ी सुंदर भी है, जो जाके पता चलेगा। और कुछ चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को भी मिलेगी, सीखने को भी मिलेगी। सो अगर आप फैमिली वाले हैं तो भी आपके लिए मस्ट विज़िट प्लेस है, और अगर नहीं भी हो और सिंगल हो तो भी मस्ट विज़िट प्लेस है, और मेरी तरह ट्रेन लवर हो तो इट्स अ बोनस फॉर यू। So I'll see you in the train museum. Attention passengers, we've now reached our destination. Goodbye and have a nice day. York is one of the most oldest cities. I just reached York. जिस रेलवे स्टेशन पे हो, और रेलवे स्टेशन के जस्ट बिल्कुल पास में ही नेशनल रेल म्यूज़ियम है। सो ये म्यूज़ियम पब्लिक के लिए बिल्कुल फ्री है। देयर इज़ नो टिकट्स, बस आपको काउंटर पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन पास लेना पड़ेगा टू रोम फ्रीली अराउंड इन द म्यूज़ियम एंड लर्न अबाउट द फैक्ट्स। स्टीम इंजन से लेके पुराने डीजल इंजन, और यहाँ पे हमारे इस इंजन का नाम है इवनिंग स्टार, जो 1960 में था, और इट्स अ लास्ट स्टीम लोकोमोटिव। ये लास्ट स्टीम इंजन था जो बना था ब्रिटिश रेलवेज में। लुक एट द साइज ऑफ दिस व्हील्स, इट्स ह्यूज। डेमॉन्स्ट्रेशन दिया है मैकेनिज्म का कि हाउ इंजन वर्क। तो यहाँ से कोल बर्न होता था, जिससे जो फ्यूम्स हैं इट विल गो एंड देन गोज इनटू द पाइप स्ट्रीम्स, और ऐसे पाइप में जाके, और यहाँ पे एक व्हील मैकेनिज्म है जो ये व्हील घूमता था, एंड देन हमारा इंजन रन होता था। और सो ये एक डेमॉन्स्ट्रेशन इन्होंने दे रखा है, विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट टू लर्न। पुराने टाइम का दूध का टैंक था, और ये आज के ज़माने का स्कूटर है। पॉश वाइब्स है। 18 से चलते चलते 2013 के अंदर इन्होंने जो इंजन कंप्रेस करके जो एडवांसमेंट लेके आई है, वो अब इंजन कुछ इस तरह का हो गया जो इन्होंने पहला निकाला था, हाई स्पीड। की बुलेट ट्रेन है जो अंदर से पूरा एयरप्लेन वाला लुक दे रही है, एंड सीट जो इज़ वेरी कंफर्टेबल। Train museum is what to visit if you are a train lover or want to know about the railway history and the museum. कैसे पहले के टाइम पे सारा सिस्टम चलता था। I hope you like the video, and please share and subscribe this channel and do like the video. See you in the next one.